Boratantra. Nothing. This is a real silence. Silence doesn't mean moan. I don't speak anybody. No. Silence means I will always glorify my Guru Bhargava. I will always glorify Radha and Krishna, Mahaprabhu and all his parikram. Then I will feel in my heart this eternal bliss that we all are looking for. Chetonam paramananam bahamahadavani nivapanam Priyakiravachonikamitaranam vidyapatu jivanam Anandam budivadanapatipunamitasvadana sarvatma saparamparam Vijayati Shri Krishna Sankirtanam Etanam asankita Shri Chaitanya Mahaprabhu Shri Guru appears in this world to carry his friend Nam Sankirtan and give Ananda, Ananda in the soul of every living entity who are interested, who have enough sukriti from past life to be able to receive sadhu sangha. Sadhu sangha, sadhu sangha, sadhu sangha, lam madhra, sadhu sangha, sarva sakivoli. There is no other way. There is so many shloka, brahmanda, brahmite, ko bhagavan jiva, guru krishna prashadipai, bhakti lata bhish. We are roaming and roaming millions of lives, millions, billions of births in any form. And then now, based on amazing, amazing mercy of Krishna, we have received the lotus feet of Shri Guru in our life. Shri Guru Charane Rati Ese Uttamagati. If we are not even, because we are fallen, I am a fallen soul. I am very fallen, very rotten, I know that. I've got so much progress to make. But the words of Sri Guru and the Vaishnavas, what they wrote in their katha, in their song, this is for me to practice. So I will try on that very day. Guru Nishtha is the backbone of Bhakti. Guru Dev used to say, he gave us Rukmano Gavajan, he gave us everything. He completed what my Prabhupada came to give. My Prabhupada. I missed him when I was only 4 days after my initiation Prabhupada left. Means I was orphaned. But Prabhupada gave me Gurudev, Srila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj, to be able to achieve my goal in this life. And so I am eternally, eternally grateful to all Sri Guru Bhaktivedanta, Srila Bhaktivedanta Sadhati Thakur Prabhupada, Bhaktivedanta Bodhisattva Bhaktivedanta Sara, to have opened up for fallen souls, most fallen souls from Siddhesh. So on this last word, I have to offer again my most humble obeisances to all Vaishnavas present here to my Guru Dev. Please let me be able to serve eternally. I wish Guru Gauranga in Bomalila, maybe. Hare Krishna, Gauranga, Vatrana. Yamaya. अरे और दूसरे दूसरे बोल दिया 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 ओम ज्ञापतिविरासस्य ज्ञानाञ्जनशलाकय चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः गुरवे गौरचन्द्राय राधिकायै सदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः श्रीकृष्णचैतन्य प्रभुनित्यानन्द श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद हरे कृष्ण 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 कृष्ण
अल्लाह बड़ी सुंदर थी, जिसको काली चाहिए उनको काले काले कसरत करते रहे वो काली बन जाएगी, जिसको साबर में बनना चाहिए ऐसी पकड़ है टच कर दे तो स्त्री बन जाएगी, ब्राह्मण बन जाएगी। भगवान राम ने देखा कि भगवान मेरे गृहस्थ से इतने में जब माता सीता जो रावण ने प्रसाद खा करके ले गए, इतने में भगवान राम जान बुझ करके वो क्या करते थे, जहाँ ब्रह्मचारियों का आश्रम था ना ऋषि मुनियों का, जान बुझ करके वहां जाकर के हा सीते तुम कहाँ हो सीते, जान बुझ करके बिलक बिलक रो रहे थे। ब्रह्मचारियों ने देखा है तो बड़ा गड़बड़ी है, हम तो सोच रहे थे शादी का जीवन बड़ा आनंदमय, जब भगवान ही अपना बीवी को नहीं रक्षा कर पाए, ये जंगल में तो क्या है सबके सब राक्षस लोग रहते हैं, भैया हम कैसे अपना पत्नी को रक्षा करेंगे हैं। इसलिए बोले भैया नहीं भाई शादी नहीं करना है, शादी बर्बादी, इसलिए संसार दावा नलली नलो को है, इसलिए ब्रह्मचारी लोग चेतनता को प्राप्त की। लेकिन जिस समय राम और सीता वो आए हुए थे कथा सुनने के लिए, कथा सुन करके जब वापस जा रहे थे उसी समय देखा प्रभु राम कैसे बिलग बिलग करके रो रहे हैं, हासते करते करते, मतलब प्रभु की लीला में कोई व्याघात नहीं हो, दूर से वो परिक्रमा कर रहे थे। इतने में सती के मन में शंका हो गई, बोले प्रभु आप प्रणाम किसको करते हो, जो परात पर तत्व जो परम ब्रह्म जो राम है जिनकी कथा सुनाते हो, क्या ये कि वही राम ना कोई साधारण व्यक्ति है, क्योंकि मेरे को तो पता है सीता जो उठा करके लेकर गया वो छाया सीता थी, असली सीता है ही नहीं, वो अभी अशोक वाटिका में क्या भगवान होते हुए अभी उनको क्या ये चीज को पता है नहीं। शंकर जी ने देखा, देखो बोले संशय आत्मा विनश्यति, कहते गुरु जी की वाक्य के ऊपर में कोई संशय नहीं करनी चाहिए, जो गुरु जी की वैष्णव की वाक्यों के ऊपर संशय करता है वो विनाश को प्राप्त होता है, है? शंकर जी समझाने के लिए कोशिश की, माता सीता ये हमारे सती समझी नहीं, लास्ट में उन्होंने परीक्षा ली, लेकिन परीक्षा में पता चला ये कौन है, परात पर परम ब्रह्म राम है। फिर जब वापस आई, अगर हमसे कोई गलती हो जाए ना वो गलती को स्वीकार कर लेनी चाहिए, अगर गलती को अगर पुनः पुनः अगर झूठ को पर झूठ बोलते जाओ वो बड़ा खतरनाक अवस्था धारण करता है। लास्ट में उन्होंने सती को उन्होंने त्याग दिया, क्योंकि उन्होंने सीता के रूप धारण करके गए थे, जब उन्होंने सती को उन्होंने त्याग दिया, अभी तो सती जा करके फिर दक्ष प्रजापति यज्ञ में शरीर को त्याग दी, अभी शंकर जी ने देखा कथा सुनाऊंगा तो किसको सुनाऊंगी, जो श्रोता थी वो तो चली गई, क्योंकि शंकर जी पार्वती को ही कथा सुनाया करते थे सती को, लेकिन वो तो चली गई, फिर कथा सुनने वाला तो कोई है नहीं। फिर आज का दिन शंकर जी मौन हो गए, उन्होंने आज का दिन उन्होंने मौन ही बन गए थे, इसलिए आज का जो तिथि है इसका नाम कहते हैं मौनी अमावस्या। लेकिन शंकर जी तो मौनी हुए, लेकिन अभी बता रहे थे ना मौनी मतलब क्या है, बोले श्री कृष्ण लीला कथने सुदक्ष औदार्य माधुर्य गुणेश युक्तम। इसलिए हमारे गुरुपाद पद्म कैसे थे, मौनी मतलब क्या है, हर समय हरि कथा बोलना, ये 26 गुण में एक गुण है मौनी। मौनी मतलब ऐसे नहीं चुपचाप बैठी गई है, चुपचाप बैठी गई इसको मौनी नहीं कहते, मौनी मतलब कृष्ण कथा के बगैर और कुछ बात नहीं बोलनी चाहिए, बोलना तो कृष्ण कथा ही बोलनी चाहिए, इसलिए उनको ही असली मौनी कहते हैं। मानो शंकर जी ध्यान में लगे और हमारे गुरुपाद पद्म स्वयं इसी जगत में आज का दिन उन्होंने प्राकट्य हुए है, इसलिए आज का जो दिन है हमारे लिए बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है। आज का जो दिन है कहते श्री गुरुपाद पद्म की जो कथा है, हम एक उदाहरण देता हूं, जैसे माता कुंती कहती है कृष्ण को, बोले प्रभु जन्म ऐश्वर्य श्रुत श्री भी रेद मान मदपुमान, कहते अगर ये चार गुण में एक गुण अगर किसको अंदर में आ जाए उसका अंदर में बड़ा अभिमान आ जाता है, वो व्यक्ति भजन नहीं करता है ये जन्म ऐश्वर्य श्रुत श्री। लेकिन इसी शब्द को अगर हम विचार करते हैं, हम देखते हैं हमारी गुरु जी के अंदर में ये संपूर्ण रूप में ये चार गुण विद्यमान था, बोले जन्म
इनका जन्म कहाँ पर हुए है? अभी मैं बक्सर से आया हूँ, थोड़ी दिन पहले हम गए थे वहाँ पर गुरुदेव के सेंटेनियर बनाने के लिए। हम लोग वहाँ पर बनाए, गुरु जी साधारण जगह पर जन्म ग्रहण नहीं किए गुरुपाद पद्म, इसलिए बक्सर में। और हम आसपास सब दर्शन करने के लिए गए थे, जहाँ पर गंगा नदी प्रवाहित हो रहा है, जहाँ पर विश्वामित्र की, जहाँ पर भजन स्थली, जहाँ पर अहल्या को भगवान राम ने जहाँ पर उद्धार किया, और उसको पास में भगवान वामन देव का स्थान है। कहते वामन देव का प्राकट्य वहीं पर बताते, इसलिए वामन देव का प्राकट्य स्थली है। इसलिए गुरुदेव जहाँ पर, राम लक्ष्मण सीता जहाँ पर तारका की बद्ध की, हम सब जाकर दर्शन करके आए, वहीं पर ही गुरुदेव का जन्म स्थान है। इसका तात्पर्य गुरुदेव का जो जन्म है, बड़े पवित्र स्थान पर गुरुदेव जन्म हुए। फिर कौन सा कुल में, बोले तिवारी श्रेष्ठ ब्राह्मण, ब्राह्मण अभी भी छोटे मोटे होते हैं, लेकिन गुरुदेव श्रेष्ठ ब्राह्मण कुल में उन्होंने जन्म ग्रहण किया है। बोले जन्म, बोले ऐश्वर्य, ऐश्वर्य मतलब होता है पैसा। उस समय हम देखा वहां पर गुरुदेव का बहुत खेतीबाड़ी, इतनी खेतीबाड़ी वहां पर, इतनी गुरुदेव का जमीनी जगह, बहुत जमीनी जगह, बगीचा भी वहां पर है, खेतीबाड़ी भी बहुत कुछ है, बहुत कुछ जमीनी जगह, मानो जमींदारी घर में। फिर पुलिस ऑफिसर गुरुदेव थे, आपको पता होगा भारत में अगर कोई पुलिस ऑफिसर हो जाए ना, कितने रिश्वत आता है, हाँ कितने रिश्वत आता है पुलिस ऑफिसर बन जाए। नई चांद पर भी लोग गड्डी के गड्डी पैसे देकर चले जाते हैं, हैं? लेकिन गुरुदेव ने ये पुलिस ऑफिसर काम को क्यों छोड़ दिए? एक समय कहीं पर किसी एक व्यक्ति का नाम पर कहीं एक केस हुआ है, वो व्यक्ति हो गया जेल में, वो व्यक्ति चला गया जेल में। जेल में जाने पर गुरुदेव को वहां पर भेजा गया था, देख करके आओ वो क्या घटना सही ना गलत है। लेकिन गुरुदेव जब वहां पर गए, उन्होंने देखा, बोले नहीं, ये व्यक्ति बिना कारण के जेल में बंद कर दिया, बिना कारण के कोई मर्डर जेल में। लेकिन गुरुदेव ने वहां सच बात उन्होंने गुरुदेव बता दिया था, बताया नहीं ये बिना कारण के उनको जेल दी गई। इसका जो बड़ा ऑफिसर था, बोले तुमने ये बात क्यों बताई ये बात को, क्योंकि हमें बहुत मोटा पैसा मिलने था। जो बड़ा पुलिस ऑफिसर बोले, बोले भैया मैं कभी झूठ नहीं बोल सकता हूँ। तो बड़ा पुलिस ऑफिसर बोला, तुम पुलिस चाकरी करने का उपयुक्त नहीं, तुम तो साधु बनने का योग्य, साधु बन जाओ। इसलिए गुरुदेव ने देखा भैया मेरे से ये गलती काम होगा ही नहीं, इसलिए पुलिस लोग तो झूठ मूठ बोलते हैं। इसलिए कहते जन्म ऐश्वर्य, मतलब गुरुदेव जिस परिवार में और जिस खानदान में जन्म हुई, धनाढ्य परिवार में गुरुदेव जन्म हुए। जन्म ऐश्वर्य श्रुत, श्रुत मतलब होता है ज्ञान। आप लोगों को तो पता है गुरुदेव, जो जिन जिन लोगों ने गुरुदेव की कथा सुनी है, आप लोगों को पता होगा गुरुदेव एक विषय पर, हम तो दूसरे दूसरे गौड़िया मठ में दिन में एक बार कथा होती है, एक बार, अब देखो ना एक बार। लेकिन जब मैं मथुरा में आया ना, देखा यहाँ तो कृष्ण कथा की मंदाकिनी की धारा बह रही है। जैसे कोई तिथि आ जाए, सबको आप जानते हो, दिन में गुरुदेव चार चार बार बैठते थे, इसी सवेरे में एक बार गुरुदेव बैठते थे, फिर 10 बजे फिर बैठते थे, पुष्पांजलि देते थे, हरी कथा होती थी, फिर शाम को 4 बजे फिर बैठते थे, फिर मंगल संध्या आरती को बाद में और एक बार गुरुदेव बैठते थे। और गुरुदेव सबको, गुरुदेव के अंदर में विशेष ये था, गुरुदेव जी सबको हरी कथा सीखने के लिए उत्साहित दिया। लेकिन दूसरे दूसरे गौड़िया मठ में जो देखा है, अगर थोड़ी सी कोई श्लोक सीख जाए, थोड़ी सी कोई बोलना कुछ सीख जाए ना, सबके सब टांग पकड़ कर सबके सब खींचते रहते हैं। ये हमसे बड़े नहीं बन जाए, ये हमसे बड़ा नहीं बन जाए, इसका नाम नहीं हो जाए, कई कई सारे गौड़िया मठ में यही चीज देखा। लेकिन जब मैं मथुरा में आया, लेकिन गुरु जी के अंदर में एक चीज हमने देखी है, जो जितने अच्छे सिद्धांत में जिसका प्रवेश है, जो जितने अच्छे हरिकथा बोल पाते हैं, गुरुदेव हमने देखा गुरुदेव उसको उतना ही ज्यादा प्रेम करते हैं। ये चीज हमने गुरु जी के अंदर में देखा। इसलिए हम अपना महाराज को कहते हैं, हमारे गुरु जी कैसे हैं, बोले पारस मणि, स्पर्श मणि। अगर लोहा अगर उसमें स्पर्श कराओ तो लोहे को वो सोना बना देती है, लेकिन हम कहते हैं हमारे गुरु जी ऐसे स्पर्श मणि नहीं, उन्होंने जिसको स्पर्श किया है उन्हें स्पर्श मणि बना दिया, उन्होंने लोहे को सोना नहीं बनाया। क्योंकि इसलिए महाराज जी को किसी ने पूछा, बोले महाराज जी आप तो इतने सारे गौड़िया मठ और इतने सारे विदेश में प्रचार कर रहे हो, इसलिए इसको बाद में कौन देखेगा,
गुरुदेव कह रहे हैं एक नारायण जा रहा है लेकिन अनंत नारायण को रख कर जा रहा है। एक नारायण सचमुच से गुरुदेव की कृपा से सन्यासी का, उनका जो सन्यासी देखो, उनका सन्यासी को देखो एक से एक धुरंधर है। इसलिए महाप्रभु का जो भविष्यवाणी था, पृथ्वी ते आचे जत नगराधिग्राम सर्वत्र प्रचार है वे मर नाम, सुखी है या लोक मर गायु कीर्ति, ये जो महाप्रभु का जी भविष्यवाणी है अगर देखोगे तो हमारे गुरु जी के ऊपर में ये लागू होता है। गुरुदेव तो स्वयं प्रचार किए ही है, उनका शिष्य प्रशिष्य सन्यासी की बात छोड़ दो, उनके जो ब्रह्मचारी शिष्य है एक से एक धुरंधर। ये देखा हमारे धीरे कृष्ण प्रभु, अमल कृष्ण प्रभु बैठे हुए, हमारे विजय कृष्ण प्रभु और हमारे उत्तम प्रभु, कितने कितने जो ब्रह्मचारी है, और हमारे परमेश्वर प्रभु को देखो, ये तो दोनों के शिष्य। इसलिए देखो हमारे एक एक ब्रह्मचारी होकर देखो कि उनका जो शिष्य है ना, ये क्या ब्रह्मांड तारित शक्ति धरे जने जने। हम सुनते हैं महाप्रभु का परिकरों में एक एक व्यक्ति एक एक ब्रह्मांड को तार सकते हैं। इसलिए सचमुच से गुरु जी की संस्पर्श में जो आ गए ना, वो सबके सब एक एक धुरंधर बन गए, एक एक धुरंधर बन गए। इसलिए गुरुदेव के अंदर में हमें ये विशेष गुण देखा है, जो जितने शास्त्र में जिसको जितना प्रवेश है गुरुदेव उसको उतना ही प्रेम करते थे, उतना गुरुदेव कहते थे ये भविष्य में हमारी संप्रदाय को ये व्यक्ति रक्षा कर सकता है। इसलिए आज हमारे श्री परमेश्वरी प्रभु हम लोगों ने जो थोड़ी बहुत सीखा और बच्चों को शिक्षा कैसे गुरुदेव देते थे, अब देखो हमारी ये काम को मानो हमारे परमेश्वरी प्रभु रूप सनातन भट्ट में है, रूप सनातन भट्ट में परमेश्वरी प्रभु मानो गुरु जी का वो दायित्व सेवा को हमारे श्री परमेश्वरी प्रभु को निभा रहे हैं। इनके लिए हम लोग ताली बजाओ, जैसे कम से कम महाप्रभु जी सब बच्चों को उन्होंने भक्ति की भजन की शिक्षा दे रहे। मुझे लगता है और किसी गौड़ी मठ, मेरे को भी बहुत सारे सन्यासी लोग ब्रह्मचारी लोग बोले, बोले हमने देखा आपका मंदिर में ब्रह्मचारी तो जैसे महाप्रभु के पास में आकर के ना क्या होता था, एक एक महीना अगर कोई पढ़ ले ना, एक एक महीना वो धुरंधर हो जाते थे। अगर परमेश्वर के पास में अगर एक साल कोई रह जाए ना, सारे सिद्धार्थ तत्व में उसको पारंगत ब्रह्म करा देते हैं, पारंगत करा देते हैं। ये बहुत बहुत एक विशेष, इसलिए कहते हैं गुरु जी के अंदर में जो ज्ञान की जो भंडारा गुरुदेव के अंदर में। इसलिए गुरु जी की अगर कोई एक बार हरि कथा सुन ले ना, एक बार कोई हरि कथा सुन ले, हमें तो और कोई कहीं जगह पर हरि कथा की और इतना है, इतने सुंदर हरि कथा। इसलिए हम कहते गुरु जी के अंदर में, कहते श्री जीव गोस्वामी और श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर दोनों का जो समावेश है हमारे श्री गुरुपाद पद में ही है। किसकी किसकी कथा में ऐसे रहता है बड़े सिद्धांत युक्त, कोई कोई केवल रस युक्त कथा कहते हैं, लेकिन गुरु जी का कथा अभी तो कथा सब आ रहे हैं यूट्यूब में, आप एक विशेष चीज देखना उसमें सिद्धांत और रस, ये जो दोनों चीज ये है गुरु जी की कथा में, गुरु जी की कथा में वो विद्यमान है। एक समय गुरुदेव किसी सन्यासी में, नाम नहीं लूंगा, गुरुदेव किसी सन्यासी को खड़े किए, खड़े किए तो किसी वैष्णव का तिथि था, वो जैसे कहानी बोलते ना, कहानी बोले तो क्या बोल रहे हो, क्या क्या कहानी कहानी बोल रहे हो, अरे उसमें बताओ उसमें वो वैष्णव हमारे लिए क्या सिक्ख्या छोड़ कर गए, उसमें सिद्धांत क्या, तत्व दर्शन बोलो, तुम तो कहानी कहानी बोलते जा रहे हो, नहीं लेकिन उन्होंने हमारे लिए क्या सिक्ख्या आदर्श। इसलिए केवल कहानी कहानी नहीं होनी चाहिए, उसके अंदर में तत्व दर्शन होनी चाहिए, उन्होंने हमारे लिए क्या छोड़ कर गए, ये सिद्धांत होनी चाहिए। इसलिए हमारे गुरु जी के अंदर में मानो वो दो चीज जो वस्तु है, ये गुरु जी के अंदर में संपूर्ण रूप में जीव गोस्वामी विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर का जो सिद्धांत और रस है, मानो गुरु जी के अंदर में संपूर्ण रूप में वो विद्यमान। इसलिए इनके अंदर में कहते श्रुत, श्रुत मतलब होता है ज्ञान है, ज्ञान। और गुरुदेव क्या करते थे, विशेष करके गुरुदेव ने छोटे छोटे जो बच्चे आते थे उनको हरिकथा सिखाया करते थे, उनको हरिकथा सिखाते थे गुरुपाद पद्म, नहीं चाहने पर भी ए, तुम बोलो, जैसे परमेश्वरी प्रभु अभी तुम लोगों को अलग अलग समय पर अलग अलग क्लास दे रहे हैं, ये बहुत बड़ी चीज है, बहुत बहुत बड़ी चीज है। वो अपना भजन साधन को पीछे रख करके आगे ये बच्चे लोग कैसे आगे धीरे धीरे बढ़े, ये बहुत बड़ी। इसलिए गुरुदेव यही करते थे, जब मैं पहले मंदिर में आया मथुरा में, एक दिन भक्त विनोद ठाकुर का अतिथि आई, बोले रसायन तुम कुछ बोलो, बोले गुरुदेव मैं कुछ नहीं बोल सकता हूँ। गुरुदेव बोले तू मेरे बात आदेश पालन करूंगा, तेरे आदेश में पालन करूंगा। बस देखो गुरुदेव कैसे उत्साह देते थे, अभी बोले मैं आपका आदेश, बोले खड़े हो जाओ। तब भक्त विनोद ठाकुर का मैंने कथा सुनाई, अरे तो मैं नया नहीं आया था, फिर इतना सारे सन्यासी बैठे हुए, आपको पता होगा कितने सन्यासी मथुरा मठ में। पहला दिन जो बोला ना, मेरे शरीर से तो पसीना पसीना बह गया इतना। दूसरे दिन आए,
गुरुदेव उत्साहित तो ही उन्होंने हमें हतोत्साह नहीं किया है। उस समय मेरे को हिंदी भी इतना नहीं आती थी, मैं बंगला में थोड़ी सी बोले। उसके बाद में फिर आ गया श्री बलदेव विद्याभूषण का जीवन चरित्र, गुरुदेव आरती के बाद में फिर गुरुदेव बैठे। गुरुदेव का ये बात था, पहले जो व्यक्ति बोल लेगा जो पॉइंट को, दूसरे व्यक्ति उसको टच नहीं करनी चाहिए। नया बात बताओ, एक ही बात को दोहरना नहीं। उसको पहले दो तीन वैष्णव को खड़े कर दिए, अभी जो भारती महाराज थे उनको भी खड़े कर दिए, और उस समय जो और थे हमारे तीर्थ महाराज उनको खड़े कर दिए। वो तो सबको पॉइंट बोल ही दिया और कुछ है ही नहीं। जब मेरे को बोले तुम भी कुछ बोलो, देखो गुरुदेव कैसे सिखा देते, बोले तुम भी, बोले गुरुदेव तो सब कुछ बोल ही दिया, हमारे लिए कुछ छोड़ा ही नहीं, सब बोल दिए, मैं बोल नहीं सकता। देखो गुरुदेव का वाणी है, गुरुदेव कहते हैं पिता माता का तो धोखा दिया, सेवा तो तुमने की नहीं, धोखे देकर मंदिर में आकर गुरुजी को भी धोखे दे रहे हो। यहाँ पर क्या मठे में खाने और सोने के लिए यहाँ पर आए तुम? गुरुदेव के यही डायरेक्ट वाणी था, खाने और सोने के लिए यहाँ पर आए हो? शास्त्र गोस्वामी ग्रंथों का अध्ययन करो, शास्त्र को पढ़ो, किसी लिए आए मठ में? गुरुदेव भरी सभा में मेरे को इतने गुरुदेव ने बेजित किए, लेकिन उनका जो शासन कैसे जीव का कल्याण करता है, उसी दिन से मेरा कल्याण ही कल्याण हो गया। 10-15 दिन पहले मैं पुस्तक, अगर किसी वैष्णव का तिथि आए ना, मैं खोल कर बैठ जाता था, हाँ इसमें क्या उनकी कथा, अगर गुरुदेव फिर अगर खड़े कर दिए तो बोल नहीं पाया तो। उसको बाद में ऐसे हुआ मैंने इतने प्रैक्टिस करना शुरू किया हरि कथा को, कभी कभी तिथि आए तो गुरुदेव सबसे पहले मेरे को खड़ा करते थे, क्योंकि गुरुदेव का जो शासन को हमने देखा वो कितने जीव के लिए कल्याणदायी है। इसलिए उनका जो ज्ञान है अपुरंत, उनके अंदर में ज्ञान की भंडारा, इसलिए इनकी ज्ञान में प्रभावित होकर क्या होता था, दूसरे मठ के, इसलिए हम इनको श्री जीव गोस्वामी के साथ में भी उदाहरण देते हैं। जैसे श्री जीव गोस्वामी ने, जैसे नरोत्तम श्यामानंद श्रीनिवास, ये तीनों को उन्होंने शिक्षा प्रदान की, लेकिन कोई इनका शिष्य नहीं थे, ये सबके सब दूसरे के शिष्य थे, लेकिन इनके अंदर में कहते अयम निज परम व्यक्ति गणना लघु चेतसाम उदार चरित मना तु बसु दैव कुटुंबकम। गुरु जी के अंदर में जो उदार चरित्र है, ये मेरे शिष्य, वो इसका शिष्य, वो इस, उनका अंदर में चीज थी ही नहीं। हमने देखा, आप लोग तो थे, आप लोग देखे होंगे अक्सर करके महाराज के पास में जो आए हैं, अक्सर करके गुरुदेव के पास शिक्षा शिष्य है। भक्तिवेदांत बावन गोस्वामी महाराज का शिष्य, भक्ति श्री भक्तदास स्वामी महाराज का शिष्य, और मैं भी अपना कहीं से आया, श्री भक्ति प्रमोद पुरी गोस्वामी महाराज का शिष्य, और श्री भुवनेश्वर में जो थे महाराज का नाम क्या है, गौरव गोविंद महाराज का शिष्य, प्राय करके उनको शिष्यों को ही उन्होंने शिक्षा प्रदान की। देखो हम लोग गुरुदेव जैसे, सबसे गुरुदेव जैसे पूरा, क्योंकि उनकी हृदय में चीज थी नहीं, उनका हृदय में ये मेरे शिष्य और ये तेरे शिष्य, एकदम मैंने देखा नहीं उनका अंदर में, सबको एक दृष्टि से देखते थे। तब भी विश्व के सारे लोग आकृष्ट होकर के इनको पास में, सारे विश्व के लोग आकृष्ट होकर के आए, और गुरुदेव सबको, उन्होंने गुरुदेव ने सबके सब सिद्धांत तत्व में उन्होंने पारदर्शी किया। इसलिए जैसे नरोत्तम श्यामानंद प्रभु को उन्होंने शिक्षा दी और उन्हें तीन दिशाओं में भेजा, एक को मणिपुर में, एक को बंगाल में, और ओडिशा में। गुरुदेव को देखो, ठीक उनको जो जितने शिक्षा शिष्य है सारा दुनिया में हरि कथा को, सारा दुनिया में हरि कथा को जगत में प्रचार और प्रसार कर रहे गुरुपाद पद्म की जो शिक्षा शिष्यों ने। इसलिए ये मेरे तेरे का जिसका चित्त बहुत छोटा हृदय है ना, वो वही लोग करते हैं, लेकिन उदार चरित मना तो बस दैव कुटुंबकम, लेकिन जिसका हृदय उदार है ना, सारा दुनिया को एक अपना परिवार समझता है, ये परिवार समझता है। ये एक महाभागवत का लक्षण है, सर्वभूतेषु च पश्येत् भगवत भावात्मन, सबका हृदय में जो भगवत दर्शन करे है, सभी को जो हृदय में भगवत दर्शन, एक महाभागवत का लक्षण ये गुरु जी के अंदर में। इसलिए इनके जो ज्ञान है अपुरंत ज्ञान है, इसलिए सबके सब गुरुदेव कथा की इतने महिमा बड़ी, सारा दुनिया जैसे कि फूल खिलने पर है। जैसे जब ये बैठे हुए थे कहां पर, नवद्वीप मठ में सब ब्रह्मचारी लोग बैठे हुए, तो किसी ने आकर के बोले यहाँ पर इतने सारे जमीनी पड़ा हुआ, आप इसमें फूल क्यों नहीं लगा रहे हो? लेकिन वहां पर हमारे गुरुदेव भी बैठे हुए, बोले देख रहे जैसे फूल ही तो बैठे हुए, ये साधारण फूल का खुशबू कितने दूर तक जाएगा, थोड़ी दूर तक फिर मुरझा जाएगा 2-4 दिन बाद में, लेकिन ये जो फूल मैं तैयारी कर रहा हूँ, एक दिन संपूर्ण विश्व में इसकी खुशबू जाएगी। जैसे फूल खिलने पर सबके सब भौंरा आकर के अपने आप उसकी मधु का आस्वादन करने लग जाते हैं, एक दिन विश्व के लोग आकर के इनकी मधुओं को आस्वादन करेंगे। सचमुच से गुरुदेव वहीं पर थे, गुरुदेव
मतलब उनको लक्ष्य करके उन्होंने बताया ये सब तो फूल है, ये तो असली फूल यही है जिनको तैयार कर रहा हूँ। इसलिए हमारे परमेश्वरी प्रभु भी वो काम को निभा रहे हैं, बच्चों को सही फूल बच्चों को उन्होंने सही फूल रूप में प्रभु जी तैयारी करते हैं। इसलिए इनको जो ज्ञान है अपुरंत इनके अंदर में ज्ञान है। श्री मतलब होता है सुंदरता। जब मैंने पहले मथुरा सबसे पहले दिन आया वो ठंडा का समय था और गुरुदेव को मैं देख करके मेरे को लगा नहीं कोई भारतीय है, मैं तो कि तो कोई अंग्रेजी है, क्योंकि गुरुदेव का गाल तो एकदम पूरा के पूरा कैसे था, गुरुदेव एकदम लाल लाल रंग के पूरा ठंडा के समय था ना, एकदम लगते नहीं जैसे गुरुदेव जैसे कोई भारतीय है वो लगते। मैंने सोचा कि तो कोई विदेश से नहीं आए हैं, मैं तो सोचा तो विदेश ये तो भारत के हैं, मतलब देखने में। अब गुरुदेव का फोटो देखो कैसे देखो भारतीय देखते जैसे अंग्रेजी जैसे दिखते हैं, मतलब इनके जो राधा रानी की जो सचमुच से जो राधा रानी की ये जो रमण मंजरी है राधा रानी की, जिसको स्वयं राधा रानी क्या करती है सेवा कुंज को पुजारी को प्रसादी और प्रसाद माला दे करके, बोले नारायण गोस्वामी महाराज सखी मंजरी है जाओ ये प्रसाद श्री नारायण महाराज को दे करके आओ। इसलिए राधा रानी स्वयं स्वप्नादिष्ट करके जिनको पास में प्रसादी और प्रसाद माला भेजते हैं, हैं? इसलिए राधा रानी की एक तरह का प्रकाश है, इस जगत में एक तरह का प्रकाश है। इसलिए इनके अंदर में अपुरंत इनके अंदर में क्या सुंदरता, बड़े सुंदर। इसलिए हर गुण में गुरुदेव और इनका जो भजन साधन है, कहते प्रचार करने के ना करे आचार और आचार करने के ना करे प्रचार, आचार प्रचार नामे करत द्विकार जब तुम्हें सर्व गुरु तुम्हें जगत राज। आचार्य कहते हैं किसको, जगत में ऐसे कुछ लोग होते हैं प्रचार तो करते हैं लेकिन आचरण नहीं करते, कुछ लोग आचरण तो करते प्रचार नहीं करते हैं, लेकिन आचार प्रचार नाम में करह द्विकार्य। कहते जब सचमुच से आचार्य क्या करते हैं, आची नोती यह शास्त्राचे आचार्य स्थापय तभी स्वयं आचरित जस्मात आचार्य जस्ते न करते, जो स्वयं आचरण करते और भजन। गुरुदेव के अंदर में ये दो चीज परिपूर्ण रूप में गुरु जी के अंदर में दिखाई पड़ा। पहले तो गुरुदेव ने कठोर साधन किया, परमेश्वर प्रभु तो रहे गुरु जी के पास में, मैं भी कुछ दिन रहा। हम देखते थे गुरुदेव टाइम से सो जाते थे और 2:30-3 बजे अंदर में गुरुदेव उठ जाते थे, उठ करके गुरुदेव किसी को डिस्टर्ब नहीं करते थे, अपना हाथ धो लिया गुरुदेव मुंह धो लिया बस, गुरुदेव बैठ करके हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। गुरुदेव नाश्ता लेने से पहले गुरुदेव 1 लाख हरिनाम पूरी जब तक नहीं करते थे, गुरुदेव कुछ भी ग्रहण नहीं करते थे, हैं? तो प्रेमानंद प्रभु मार्केट के लिए पैसा लेने आते थे क्योंकि मठ चलाते थे प्रेमानंद प्रभु। गुरुदेव एक दिन बोले जल्दी जल्दी आए, बोले पहले मैं भजन कर लेता हूँ उसके बाद में तुम्हें पैसा दूंगा मार्केटिंग करने के लिए, क्योंकि जो काम के लिए हम मंदिर में आए हैं पहले वो काम हमें करनी चाहिए, पहले भजन उसके बाद में भोजन, बाद में तुमको पैसा दूंगा, बाद में मार्केटिंग के लिए पैसा दूंगा, मतलब उसको बाद में दिन रात गुरुदेव क्या करते थे, हरे हरे नाम करते थे। मानो 2-2 लाख गुरुदेव अगर हम सोलमाला करें ना देना सवेरे से लेकर शाम तक पूरी नहीं हो पाता है, लेकिन गुरुदेव 64 माला 2 लाख हरिनाम करना कोई साधारण बात है, साधारण बात नहीं। इसलिए गुरुदेव के अंदर में गुरुदेव एक समय खुद बोले, मेरे कुछ भक्त लोग बोल रहे थे, बोले जैसे जैसे हमारे गोस्वामियों ने भजन की है मैं मंदिर में आकर के ठीक गोस्वामी लोगों जैसे मैं भजन करने के लिए, गुरुदेव खुद कहते थे बोल रहे थे, मैंने ऐसे ही मैंने कोशिश की जैसे संख्या पूर्वक नाम, गुरुदेव संख्या पूर्वक नाम करते थे गान, जैसे उनका कीर्तन है नाम गान नति भी कालावसान कृतो निद्रा आहार विहार विजित चात्यंत गुण जजो, ये जो श्लोक की जो अगर कोई मूर्तिमान स्वरूप हो ना ये गुरुपाद पद्म है, सख्यात रूप में मूर्तिमान स्वरूप है। जहां पर गिरधारी गौड़ी मठ पर ये लोग देखे 2 मंजिल मकान था, गुरुदेव वहीं पर रहते थे, रह करके कभी कहते थे मैं कभी खिचड़ी थोड़ी बना देता था ये तो ब्रजवासी घर में थोड़ी, वो तो सारा दुनिया घुमा हुआ, उन्हें पहले गुरु करने के लिए बहुत जगह पर ढूंढे किसको गुरु बनाए किसको गुरु बनाए, उन्हें जाकर के सब साधुओं को देखे सब सारा अनुभूति कहता है सब दुनिया को हमने देखा, लेकिन उनको नजर में कोई सही सही जैसे साधु कोई उनको लगा नहीं। लेकिन इसको हमें किसने बोला, अगर तुम जैसे सोच रहे हो ना अभी ऐसे एक महात्मा है और मथुरा में केशव जी गौड़ी मठ में, ले चलो दिखाने के लिए। वो कहते जब हमने गुरुदेव के एक बार दर्शन कर लिया ना
मैंने सारा दुनिया साधुओं को देखा, लेकिन गुरु जी को एक बार मैंने जब दर्शन की, मेरा हृदय उनके चरण में लग गया। बोला अगर कोई गुरु बनने के लायक तो यही महापुरुष है। वो खुद अपना अनुभूति की बात कहते हैं। इसलिए गुरु जी में जैसे साधन, जैसे गुरु जी की, इसलिए जगत में ऐसे इतना विस्तृत रूप में संपूर्ण विश्व में आप लोग स्वयं देखना, जितने जल्दी इनके नाम फैला, जितने जल्दी गुरुदेव का विश्व में इतने लोग, इतना भक्त लोग आए ना, लगता है किसी संतों के जीवन में इतना नहीं दिखती है। और संपूर्ण विश्व में जाकर के पता नहीं 25-30 बार विश्व में जाकर के सर्वत्र उनने हरिनाम प्रचार और उनने प्रसार किया है। इसलिए गुरुदेव का तो महिमा बहुत है, जिसका कथा है। फिर हमारे प्रभु लोग बैठे, प्रभु लोग थोड़ी थोड़ी गुरु जी के चरण में पुष्पांजलि देंगे, फिर वहां पर गोपीनाथ भवन में फिर हम कथा सुनाएंगे गुरुदेव का और क्या विचार वैशिष्ट आचरण किया है। ठीक है, इसलिए गुरुदेव हम सबको ऊपर में आशीर्वाद करें। और जैसे भजन किया, जैसे साधन किया, जैसे भक्ति की, एक दिन उसका एक छिटा पोटा अगर हमारे शरीर में लग जाएगा तो हमारी उद्धार हो जाएगी। बोले नित्यलीला प्रविष्टम विष्णु पादष्टो दर्शत श्री श्री श्रीमद भक्ति वेदांत श्री नारायण गोस्वामी महाराज की, तदीय अभिभाव तिथि की निताई गौर प्रेमानंद देव। ओम ज्ञान अतिविरंदस्य ज्ञानंदन शलाकया चक्षुरोन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। गुरवे गोवर्धनाय राधिकाय तदालय कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमः नमः। वंशाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्यश्च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। पंचतत्त्वात्मकं भक्तरूपस्वरूपकं भक्तावतारं भक्ताख्यं भवानी भक्तशक्तिकं भक्त्याविहीनापराधलक्ष्ये क्षिप्तस्य कामादि तरंग मध्ये कृपामयीं त्वां शरणं प्रपन्ना विन्दे नमस्ते चरणारविन्दम्। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानन्द अद्वैत गदाधर हरि गौर भक्तवृन्द हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे। सर्वप्रथम परम आराध्यतम गुरुदेव नित्यलीला प्रविष्टम विष्णुपाद स्तुतस्य श्री श्रीमद्भक्ति वेदांत नारायण गोस्वामी महाराज के चरण कमलों में आज उनके शुभ आविर्भाव तिथि को दंडवत नीति ज्ञापन करता हूँ। तत्पश्चात अभिन्न गुरुपाद पद्म नित्यलीला प्रविष्टम विष्णुपाद स्तुतस्य श्री श्रीमद्भक्ति वेदांत वामन गोस्वामी महाराज नित्यलीला प्रवेश श्री श्रीमद्भक्ति वेदांत विक्रम गोस्वामी महाराज हम समस्त रूपनों का गुरुवर के चरणों में दंडवत नीति ज्ञापन करता हूँ। उपस्थित पूज्यपाद भक्ति वेदांत श्रीधर महाराज जी, पूज्यपाद परमेश्वर प्रभु, पूज्यपाद धीर कृष्ण प्रभु, अन्य अन्य वैष्णवबिन मातृबिन सबके चरणों में यथा योग्य धनवत प्रति ज्ञापन करता हूँ। आज हम श्रील गुरुपाद पद्म के 101वीं आविर्भाव तिथि के उपलक्ष्य में एकत्रित होकर उनकी गुण महिमा सुनने का सौभाग्य प्राप्त किए हैं। प्रातःकाल से भक्त लोग गुरुपाद पद्म की महिमा के विषय में बोल रहे हैं। यद्यपि गुरुपाद पद्म की महिमा, उनके अवदान वशिष्ट एक समुद्र की भांति है, यदि हम सब लोग इस पृथ्वी पर उनके आश्रित हैं, उनके अनुबंधन हैं, एकत्रित होकर उनकी महिमा गान 24 घंटे 12 महीने पूरे जीवन भी करें तो भी समाप्त नहीं हो सकते। अतएव उस महिमा समुद्र के एक कण को स्पर्श करने की चेष्टा मात्र करूंगा वैष्णवों के कृपा आशीर्वाद। गुरुपाद पद्म का जो एक अवदान विशिष्ट रहा कि उन्होंने इस जगत में एक विशेष वस्तु का दान किया, और हमने गुरुपाद पद्म के प्रकट काल में भी देखा, उसके उपरांत भी कुछ काल तक देखा कि उनके अपने ही लोग अर्थात जो गोड़िया मठ के अपने ही लोग, गोड़िया वैष्णव लोग, सारस्वत धारा के लोग इस बात को समझ ही नहीं पाते थे कि किस कारण से गुरुपाद पद्म ने श्रील भक्ति वेदांत नारायण गोस्वामी महाराज जो ये भक्ति का दान कर रहे हैं, जो विशेष रस विचार का प्रचार कर रहे हैं,
ये तो अन्य किसी आचार्य ने किया नहीं इतने विराट रूप में। अभी हम लोग श्रील भक्ति वेदांत वामन गोस्वामी महाराज जी की जो आविर्भाव शतवार्षिकी के उपलक्ष में कुछ ग्रंथों पर कार्य कर रहे थे, तो उसमें एक जो अनुसंधान कार्य होता है उसमें एक वस्तु निकल के आई, एक घटनाक्रम, जिसके माध्यम से ये स्पष्ट हो जाता है कि गुरुपाद पद्म ने जो कार्य किया वो उनके गुरुपाद पद्म का निर्देश था, स्वतंत्र रूप में ऐसा कुछ भी नहीं था। ये घटना लगभग 1994 के आसपास की है और हमारी भागवत पत्रिका जो विशेष अंक है उसमें छपा भी है। अभी इस बार नवदीप धाम परिक्रमा का समय था, गुरुपाद पद्म और भक्त लोग यहाँ से नवदीप में उपस्थित थे। वहाँ पर गुरुपाद पद्म की जो भजन कुटीर है उसके साथ में ही श्री भक्ति वेदांत वामन गोस्वामी महाराज जी की भजन कुटीर है, जिन भक्तों ने देखा देवानंद गुड़िया मठ में 1994 के लगभग की बात। उस समय प्रातःकाल एक दिन मतलब परिक्रमा से कुछ दिन पूर्व गुरुदेव वहां उपस्थित हो गए कुछ व्यवस्था वगैरह देखने के लिए जो उनका दायित्व में रहती है, श्री वामन गोस्वामी महाराज जी वहीं पे हैं। तब एक दिन प्रातःकाल श्री वामन गोस्वामी महाराज जी ने गुरुपाद पद्म को अपने कमरे में बुलाया, सुबह 4 बजे का समय, प्रातःकाल 4 बजे उन्होंने सेवक को भेजा के नारायण महाराज जी को मेरे पास उनको बोलो मैं मिलना चाहता हूँ। अभी प्रातःकाल 4 बजे जब बुलाया गया तो जो भी सेवक थे वहां पे उपस्थित, तो वो कहते पता नहीं गुरुपाद पद्म क्या आप बोलना चाहते हैं, प्रातः सुबह सुबह बुला लिया। उन्होंने अपने जो बिस्तर के पास में एक चेयर रख दी और जिसे और उस पर आसन रख दिया। और एक दिन पहले ही श्री वामन गोस्वामी महाराज जी ने जो देवानंद गोड़िया मठ के ठाकुर जी हैं राधा विनोद बिहारी, उसमें राधा रानी की एक माला प्रसादी माला लेके अपने पास रख ली थी। तो जब गुरुदेव आए प्रातः 4 बजे के लगभग, तो श्री वामन गोस्वामी महाराज जी ने कहा कि अब विराजी वो उस चेयर पे बैठे उनके बिस्तर के पास ही, और श्री वामन गोस्वामी महाराज एक बड़े प्रीति युक्त भाव से, जैसे एक भ्राता के प्रति, जैसे हम लोग देखते हैं कृष्ण बलराम, हमने ये इस्कॉन मंदिर में भी देखा है कि वो कंधे पे ऐसे हाथ रख के खड़े हैं कृष्ण बलराम की मूर्ति में, बलराम जी खड़े हैं, बलराम जी कृष्ण के कंधों पे हाथ इस प्रकार रखा है। तो इसी प्रकार से श्री वामन गोस्वामी महाराज ने गुरु जी के कंधे पे जो मित्र ऐसे हाथ रखा और उनको बोला कि इस जगत से सर्वप्रथम हमारे पूज्यपाद त्रिकम महाराज जी चले जाएंगे, उसके कुछ काल के बाद मैं भी चला जाऊंगा, किंतु गुरुपाद पद्म ने आपके लिए एक विशेष सेवा रखी है, आप उस सेवा को संपादन करने के बाद ही आएंगे। तो यह सुन के गुरुदेव बहुत क्रंदन करने लगे कि आप दोनों हम सबको छोड़ के चले जाएंगे और मेरे में ऐसी क्या योग्यता है जो मैं ये कार्य कर पाऊंगा। गुरुदेव मेरे में ऐसी ये गुरुदेव उस समय बोल रहे कि मेरे में ऐसी क्या योग्यता है जो मैं इस कार्य को कर पाऊंगा, मेरे लिए गुरुदेव ने क्या कार्य रखा है, और आप दोनों के बिना तो मैं बिल्कुल असहाय हो जाऊंगा, मैं ये कुछ कर नहीं पाऊंगा। तो फिर गुरुदेव क्रंदन करने लगे। उसके जब गुरुदेव का क्रंदन शांत हुआ तो श्री वामन गोस्वामी महाराज जी ने कहा कि महाराज जी मेरे लिए ये आदेश हुआ था आपको बताने के लिए, वो मैंने बता दिया है, अब आप अपनी सेवाओं में जा सकते हैं। तो हम लोग ये देखते हैं कि गुरुपाद पद्म का जो इस जगत में विशेष अवदान कि किस प्रकार से राधा दासी का लोभ दे के जगत को तारने का जो उनका एक वैशिष्ट रहा है, ये कोई उनकी अपनी
स्वगत प्रेरणागत कोई वस्तु नहीं है, ये ऊपर से आदेश हुआ। और ये जो वस्तु गुरुपाद ने दान की, हम लोग तो एक वैशिष्ट्य को स्पर्श करने की चेष्टा कर रहे हैं कि जैसे शास्त्रों में कहा गया है, गुरु कृष्ण रूप होन शास्त्र प्रमाण, गुरु रूपे कृष्ण कृपा करें भक्तगण। तो कृष्ण जो है गुरु रूप में भक्तों पे कृपा करते हैं। और अब हम लोगों की संप्रदाय में, गुड़िया संप्रदाय में, जैसे कि अभी पूज्यपाद महाराज जी बोल रहे थे, जो हरि कथा का परिवेशन है, हम लोगों ने गुरुदेव के अनुगत्य में, गुरुदेव के आश्रम में जिस प्रकार की हरि कथाएं हुई हैं, अन्यत्र सुलभ नहीं है। और जो हमारे गुड़िया वैष्णवचार्य के, इसमें जो गुरु हैं महाप्रभु की धारा में, विशेषकर रूपानुग गुरु, वो क्या वस्तु देते हैं? अराध्यो भगवान ब्रजेश तनयस तद धाम वृंदावनम रम्या काचित उपासना ब्रज वधू वर्गेन कल्पिता। अब ये जो ब्रजेश तनयन, ब्रजेंद्र नंदन, विशेषकर राधाकांत, ब्रजेंद्र नंदन, यशोदा नंदन, राधाकांत, ये भगवत्ता की चरम, अराध्यो भगवान ब्रजेश, ये भगवत्ता की पराकाष्ठा है। अब ऐसे गुरु हमारे अनेक चार संप्रदाय हैं, उसमें भी गुरु का कार्य होता है, सदगुरु भी विराजमान है, लेकिन वहां पे उपासना पद्धति के वैशिष्ट्य से, तारतम्य से उपास्य वस्तु प्राप्त होती है। वहां पे कहीं नारायण की उपासना, नरसिंह भगवान की उपासना और रामचंद्र की उपासना, किंतु भगवत्ता का जो सर्वश्रेष्ठता है, कृष्ण अवतार, उसमें भी जो यशोदा नंदन, ब्रजेंद्र नंदन, राधाकांत, उसमें भी धीर ललित नायक, उस भगवान, उस भगवत्ता को जो प्रदान करने की क्षमता है, ऐसी क्षमता प्रत्येक गुरु में सदगुरु होने पर भी नहीं होती। किंतु यदि कृष्ण गुरु रूपे कृष्ण कृपा करें भक्तगण, तो गुरु रूप में ही कृष्ण कृपा करते हैं। और अगर कृष्ण चाहें, कृष्ण ही अपने आप को स्वयं देते हैं, तो गुरु रूप अर्थात कृष्ण वस्तु, तो गुरु है कृष्ण वस्तु बन गए। कृष्ण ने अपने आप को पूर्णता उनमें संचारित किया और उनके माध्यम से अपने आप को इस जगत में दे रहे हैं। तो कल परसों जो गुरु गुरुपाद पद्म की जो हरि कथा आती है, उसमें मैं श्रवण कर रहा था कि गुरुदेव बोल रहे हैं कि जो 12 महाजन है, इन 12 महाजनों के द्वारा जो प्रदत्त या उनकी जो उपासना पद्धति है, हम लोग उस धारा के भी नहीं है, उससे भी श्रेष्ठ है हमारी धारा। ये हमारे शिला प्रबोधानंद सरस्वती पाद ने एक अपने श्लोक में बोला है, यो ब्रह्म रुद्र शुक नारद भीष्म मुख्य, ये क्या है, ये महाजन है, यो ब्रह्म रुद्र शुक नारद भीष्म मुख्य, भीष्म आदि ये जो 12 महाजन है कुमारों का, जो ब्रह्म रुद्र शुक नारद भीष्म मुख्य आलक्ष, ये सब महाजन भी सहज में उनको लक्षित नहीं कर पाते। किनको? जिनकी बात अब हम बोल रहे हैं कि जो भगवत्ता का सर्वश्रेष्ठता है, राधाकांत, धीर ललित नायक, कृष्ण, ये सब महाजन भी उनको सहज रूप में, इतना सहज नहीं है उनके लिए, किंतु सद्यो वशीकरण चूर्णम अनंत शक्ति तम राधिका रेणु अनुसरवामी। तो जो उस राधा दास्य की, राधा जी की दासता को प्राप्त कर गए हैं, उनकी चरण रेणु स्वरूप है, उनके लिए ये जो ब्रजेंद्र नंदन, राधाकांत, राधा माल, ये सहज ही लभ्य है। अब ये इतनी बड़ी वस्तु को जो दान करना, ये तो शास्त्रों में बात कही गई है, भागवत में भी ये सब विचार हैं,
गुरुपाद पद्म उसी कथा में क्या बोल रहे हैं, जो वैष्णवों के 26 गुण हैं उसमें तटस्थ गुण भी है और एक स्वरूप गुण भी है, कृष्ण के शरणम, ये स्वरूप गुण स्वरूप लक्षण। और गुरुदेव कह रहे हैं कि ये भी भाई है, जो क्योंकि गीता का जो अंतिम श्लोक है, जो गीता का अंतिम श्लोक है क्या, धर्माम पद माम एकम शरणम ब्रज। अब ये शरण कृष्ण के शरणम, कृष्ण की शरण, माम एकम एकमात्र मेरी, और वहां क्या बोला कृष्ण एक शरणम। तो महाप्रभु की धारा वालों के लिए ये जो विचार है ये भी भाई है। अभी भक्ति में, भक्ति का द्वार स्वरूप है, किंतु भक्ति में जब प्रवेश होता है जो भागवतीय विचार आते हैं और विशेषकर जो दशम स्कंध के विचार है, अब ये उपलब्ध है समस्त संप्रदायों के लिए उपलब्ध है। किंतु जो जैसा कि जो जो विचार है, जो उस वस्तु का दान है, कृष्ण रूपी वस्तु, जिससे कि पूर्ण कृष्ण, पूर्णतम, पूर्ण और पूर्णतर नहीं, मथुरा के द्वारकेश के कृष्ण भी नहीं, पूर्णतम कृष्ण की प्राप्ति हो, ऐसे सद्गुरु मिलना बहुत ही दुर्लभ। अब इन वस्तु का जो भागवतीय विचार, जो गुरुदेव कहते थे मेरा सबसे प्रिय श्लोक भागवत में कह ना पा रहे हम निर्वधु संयोजक, कि भगवान स्वयं कह रहे हैं कि भाई गोपियों मैं तुम लोगों के ऋण का दान नहीं कर सकता, जिस प्रकार से तुम लोगों ने मेरी उपासना की मैं उसका ऋणी हूं। अब इन विचारों को भागवत में कब से उपलब्ध है, ये विचार जब से भागवत की रचना हुई, हमारे चारों संप्रदायों के अन्य अन्य उसमें टीकाएं भी की, किंतु इसको परिवेशन कौन करे, जिससे कि सहज रूप में जीव हृदय में वो चीज स्पर्श करके जीव उसके प्रति आकर्षित हो जाए। तो ये विचार विशिष्ट गुरुपाद पद्म का रहा, ये कार्य उन्होंने किया कि ये भागवती विचार को, कृष्ण भक्ति का जो रस भाविता मत, ये जो विचार को उन्होंने इतने सुंदर रूप में सहज रूप में परिवेशन किया कि जैसे अभी महाराज जी बता रहे थे कि किस प्रकार उनकी जो हरि कथाओं का जो विशेषता, दिन में 4 बार हरि कथा करके उसको अनबिप्सुम अंधम जबरदस्ती पिला के वो ऐसे ऐसे तैयार किए लोग, जैसे हमारे पूज्य पाद श्रीधर महाराज जी, अब इनको देखने लगता है ना, वो कल कितना बड़ा प्रोग्राम आनंद धाम में किया अकेले। तो ये गुरुपाद पद्म की शक्ति संचारित करके ये कार्य करवाए। तो इस प्रकार हमारे गुरुपाद की अनंत अनंत महिमा है। मैं यहाँ पे इसी बात को निवेदन करना चाह रहा था कि जो गुरुपाद ने कार्य इस जगत में किया है वो उनके गुरुपाद पद्म का निर्देश है। वो घटना से एक भक्त जो वहां पे साक्षात उपस्थित थे, गुरुपाद पद्म के सेवक, उन्होंने ये घटना का विवरण दिया और इससे ये प्रमाणित हुआ कि गुरुपाद पद्म का अपनी तरफ से कुछ नहीं था, ये गुरुवर्ग गुरुपाद पद्म का निर्देश। और एक विशेष बात जो हम लोग गुरुपाद पद्म के वाणी के माध्यम से समझने की चेष्टा कर रहे हैं, अभी समझ नहीं पाए पूर्ण रूप से, गुरुपाद पद्म का जो एक लेख हम लोगों की जो उनका शतवार्षिकी ग्रंथ में निकला था गुरुदास, अब ये गुरुदास होना भी सहज कार्य नहीं है। गुरुदास की पराकाष्ठा गुरुदेव ने उस अपने प्रवचन में, उस हरि कथा में बताया कि किस प्रकार से एक तारतम्य में कि कैसे एक तामसिक गुरुदास होता है, एक राजसिक गुरुदास होता है, उसके उदाहरण के साथ गुरुदेव ने बताया, फिर सात्विक गुरुदास, फिर निर्गुण, निर्गुण से भी उससे भी श्रेष्ठ, निर्गुण में भी विचार, और उसमें भी बताया गया जैसे महाप्रभु के सेवक थे गोविंद, उनका बताया गया कि ये भी गुरुदास है, ये किस प्रकार से गुरु की सेवा करते हैं, एकलव्य की बात बताई गुरुदेव ने। तो पहले बहुत सुंदर है ये एक विशेषता गुरुपाद पद्म की, किस प्रकार से शास्त्र विचार को, जैसे कि अब गाय घास खाती है ना, लेकिन हम लोग घास खाएंगे तो दूध देंगे,
नहीं दे सकते। ये कार्यक्रम गाय का ही है। तो उस प्रकार से विशेष विशेष वैशिष्टपूर्ण आचार्य जो शास्त्र विचार को निचोड़ निकाल के सार रूप में जगत के सामने प्रवेशन करें, और उसमें जो पराकाष्ठा दिखाई रूप रघुनाथ का जो संबंध है कि कैसा गुरुदास होना चाहिए, ये गुरुदास की पराकाष्ठा। अब हम लोगों ने ये सुना, ये भी जैसे महाराज जी कह रहे हैं हमारे लिए आश्चर्य का विषय, कहां की मतलब गुरुदेव कहां तक हमको ले जाना चाहते हैं, और उसको गुरुदेव खुद ही कीर्तन करते हैं। हम लोगों ने गुरुदेव का कीर्तन सुना ना, हरिहराय नमः, कृष्ण यादव आय नमः, यादव आय माधव। उसमें वो गुरु होते हैं कि मने रही अभिलाष, यही जन्म ब्रजवास, मने यही अभिलाष, हो जे न गुरुदास, मने यही अभिलाष। अब मैं ही सुना करता था, हो जे न गुरुदास, गुरुदेव कह रहे हैं हो जे न गुरुदास, मने रही, ये गुरु जी गुरु के दास नहीं हुए भी। लेकिन जो वहां पे आशा दिखा रहे हैं, गुरुदेव ने जो आशा दी है ना, नाम श्रेष्ठ मनुमपि शची पुत्र, ये जो पराकाष्ठा, नाम श्रेष्ठ मनुमपि शची पुत्र गुरुपुरी माथुरी गोस्वाम राधा कुंडम गिरिवर अहो राधिका माधव आशा, ये जो आशा दिखाई है कि किस प्रकार का गुरुदास बनना है, अपने आचरण से अपने कीर्तनों से गुरुदेव ये शिक्षा दे रहे हैं। इस प्रकार से हमारे गुरुपाद पद्म के अनंत अनंत वैशिष्ट गुणावली है, जिसका कीर्तन करते हुए जीवन भी समाप्त हो जाए तो भी संभव पर नहीं है। हम लोगों का परम सौभाग्य रहा कि ऐसे गुरुपाद पद्म का चरण आश्रय प्राप्त हुआ, चरण आश्रय प्राप्त हुआ, लेकिन मुझ जैसा अधम उनके द्वारा प्रदत्त जो वैशिष्ट है उसको अपने जीवन पालन करने में अक्षम है। आप सभी वैष्णवों से प्रार्थना है आप कृपा आशीर्वाद करें, गुरु पाद पद्म की वाणी को उनके आदेश निर्देश को अपने जीवन में पालन कर सकूं। वांछा कल्पतरुभ्यः कृपा सिंधुभ्यः च पतितानां पावनेभ्यो वशिष्ठ ज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। नमस्ते गुरुदेवाय श्रीरूपाय प्रियात्मने श्रीमद्भक्ति वेदांत नारायणेति नामिने श्रीकृष्ण लीलानुकथने सुदक्षमावदार्य माधुर्य गुणैश्च युक्तं वरं वरेण्यं पुरुषं महान्तं नारायण त्वां शिरसा नमामि। हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगतपते गोपेश गोपिका कांत राधकांत नमोस्तुते। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुत देवी प्रणमामि हरि प्रिय। नमो महावदनाय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नामिने गौरतिशे नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। बोलो हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। बोलो हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम राम राम। मैं सर्वप्रथम अपने गुरु पाद पद्म नित्य लीला प्रविष्ट श्री श्रीमद् भक्ति वंदन नारायण गोस्वामी महाराज जी के चरणों में असंख्य कोटि दंडवत प्रणति ज्ञापन करते हुए उनके अभिन्न हृदय श्रील भक्तिवेन्द्र वामन गोस्वामी महाराज, भक्तिवेदन त्रिक्रम गोस्वामी महाराज आदि समस्त गुरु वैष्णव के चरणों में दंडवत प्रणाम करते हुए पूजपा श्री भक्तिवेन्द्र श्रीधर गोस्वामी महाराज, परमेश्वर प्रभु, अमल कृष्ण प्रभु एवं अन्य अन्य वैष्णवगण, वैष्णव माताएं बहने ब्रह्मचारी गण, आज फिर एक चिट्ठी आई है। वैष्णव जीवन सदा ही उत्सवमय है, हर कुछ दिन बाद कोई तिथि आती है, लेकिन ये तो हम लोगों के लिए नोटिस है, भाई तुम कर क्या रहे हो, कहां पहुंचे हो, अपने गुरु वैष्णव का अनुगत्य कर रहे हो कि नहीं, गुरु जी आपसे चाहते क्या है, चाहते क्या थे, ये आप जानते हो कि नहीं। ये तिथियां ये स्मरण दिलाती हैं। इन तिथियों पर इस सूक्ष्म तत्व को समझना
थोड़ा सुलभ हो जाता है कि हम लोगों की लक्ष्य क्या है, हमारी धारा क्या है। परमेश्वर प्रभु रोज सुबह ब्रह्म संहिता का पाठ कराते हैं, उसमें आता है यम क्रोध काम सहज प्रणयादि भीति वात्सल्य मोह गुरु गौरव से विभावे संचिन्त्य तस्य सदृशिं तनुमापुरे ते गोविंदमादि पुरुषंतम भयामि। कि जितने भी रस हैं, जितने भी भाव हैं जीव के हृदय में, क्रोध ही क्यों ना हो, काम ही क्यों ना हो, सहज प्रणय सख्य प्रीति क्यों ना हो, है क्रोध काम सहज प्रणय आदि भीति भयग्रस्ती हो, आप चलो स्मरण तो करो भगवान को, है वात्सल्य मोह गुरु गौरव। ये गुरु गौरव क्या है, रोज आप लोग ब्रह्म संहिता उच्चारण करते हो ब्रह्मचारी गणों, बताओ गुरु गौरव क्या है। गुरु गौरव बहुत गौरव जहां पर प्रचुर मात्रा में विद्यमान है, किसके प्रति, भगवान के प्रति, यानी शांत रस। जो शांत रस का रसिक है वो सर्वत्र भगवान को देखता है, भगवान निष्ठा ही उसका एक गुण है, उसके द्वारा भी आप भगवान को पा सकते हो। जब इन गुणों के द्वारा आप भगवान को पा सकते हो तो हमारे गुरु पादपद ने क्या दिया है, उसके साथ तो सहजता से रुचि तुरंत जागृत हो जाती है। अनर्थ अवस्था में ये गाना के जैसे अभी प्रभु जी गा रहे थे, वाह नाम श्रेष्ठ मनुमपि शचीपुत्र मत्र स्वरूपम रूपम तस्यागजम उरुपुरीम माथुरीम गोष्ठवाटिम राध कुंडम गिरिवरम राधिका माधवासम प्राप्तो जस्य प्रतीत कृपया शीघ्रम तम न। हम तो अभी अनर्थ अवस्था में है किंतु ये स्तव कितना उच्च है, है? मथुरापुरी, उसके बाद मथुरा मंडल, उसके बाद वृंदावन, उसके बाद गिरिराज जी, उसके बाद राधाकुंड, सभी तो इसमें आ गए, फिर बाकी क्या रह गया। यही गौड़ीय वैष्णवों का अवदान है, यही महाप्रभु का अवदान है कि अनर्थ अवस्था में भी हम कीर्तन के माध्यम से इन स्तवों को, इन कीर्तनों को सुन करके, पढ़ करके, कीर्तन करके, बोल करके और स्फूर्तिवान हो सकते हैं। अन्यान संप्रदायों में इतना उन्नत नहीं है रस। मैं अभी उडुपी गया, वहां पर रोज ठाकुर की रथ यात्रा निकलती है, नारायण है, द्वारका का मूड है, वहां पर ठाकुर को क्या चाहिए, सुंदर मेरी स्तव स्तुति होती रहे, सब समय अर्चन पूजन भोग की तैयारी होती रहे और मेरे को रोज नौका विहार कराया जाए, मेरी रोज रथ यात्रा निकाली जाए, ये वैकुंठ का भाव है। लेकिन वृंदावन का क्या भाव है, जगन्नाथपुरी में यात्रा मात्र साल में एक वर्ष होगी, उसमें भी भगवान होते हुए जगन्नाथ जी बीमार हो गए। अब बीमार होकर के स्वयं भगवान लक्ष्मी से कह रहे हैं कुछ मन परिवर्तन कराओ, और लक्ष्मी को कुछ संदेह है कि वृंदावन जाके जाने क्या करेंगे, साथ में सुभद्रा बलदेव को भेज देते हैं, उसको कितने अंतर्निहित जो भाव है गुरु जी बताते थे रथ यात्रा में कि किस प्रकार कृष्ण छुप करके राधा आदि गोपियों से मिल रहे हैं। ये संपदा हम लोग अनर्थग्रस्त अवस्था में अपने कीर्तनों के मात्र से पा सकते हैं, हैं? जैसे वो भक्ति ठाकुर जी का कीर्तन है ना, जन्म सफल तर कृष्ण दर्शन जर भाग्य हुई आछेक बार। इस कीर्तन को आप गाते चले जाओ, कितना भी मन खराब हो, किसी भी अवस्था में हो, स्फूर्ति हो जाएगी। ये भक्ति विनोद ठाकुर की, ये हमारी गुरु परंपरा की, हमारे गुरु जी की अहेतु की कृपा है कि हमें सर्वश्रेष्ठ प्रयोजन की प्राप्ति हो रही है, है ना। जैसे प्रभु जी कह रहे थे, अमर कृष्ण प्रभु जी, कि द्वादश महाजन भी जो वस्तु दे रहे हैं, हमारे गोस्वामी वर्गों ने उससे भी अधिक वैशिष्टमय वस्तु प्रदान की है। मैं अपनी तरफ देखता हूं तो बड़ा ही हतोत्साहित हो जाता हूं
कि गुरुजी हमसे चाहते क्या थे और हम आज क्या कर रहे हैं है? आता है ना शरणागति तत्व में आत्मनिक्षेप कार्पण्य षड्विधा शरणागति है कि आत्मनिवेदन करके भगवान को और षड्विधा शरणागति पूर्ण होती है, है? लेकिन महाप्रभु उसको भी बाह्य कह रहे हैं। राय रामन संवाद में कह रहे हैं ना, जब राय रामन जी ने कहा कि सर्वधर्मान परित्यज मामेकम शरणम ब्रज अहम त्वाम सर्व पापेभ्यो मोक्षिष्यामि मा शुचः, कौन सी भक्ति के अंतर्गत कहा ये? स्वधर्म त्याग। स्वधर्म त्याग। अब ये श्लोक हमारा लक्ष्य होता था जब हम जब तक हम लोग इस्कॉन में थे कि शरणागति करनी है भगवान के चरणों में, लेकिन महाप्रभु ने इसको बाह्य बता दिया, हम लोगों की समझ में आया नहीं उस समय कि ये क्या क्या है स्थिति। हम गुरुजी के पास आए, हाँ एक इंगित मिल चुका था कि आरोपित गुरु और स्वरूप सिद्ध गुरु में कुछ अंतर तो है, उस अंतर को ढूंढते हुए हम गुरु पाद के चरणों में आए और अच्छे प्रश्न लेके आए और उन प्रश्नों का जवाब बहुत तीव्र गति से मिलने लगा गौड़ी मठ में कुछ दिन का वास करने से है? तो गुरुजी ने बताया कि भक्ति के 64 अंग हैं, इसमें गुरुपदाश्रय कहां है, आत्मनिवेदन के अंतर्गत गुरुपदाश्रय आ तो गया, भक्ति के जो नवदा भक्ति है उसमें अंत में कहा गया ना इति पुंसा अर्पितो विष्णु भक्तिश्च नवलक्षणा, अगर आप भक्ति के अंगों का पालन कर रहे हो और गुरुजी के चरणों में या भगवान के चरणों में अथवा कहा जाता है ना साक्षात हरित्वेन समस्त शास्त्र उक्त तथा भावयतेव सद्वि, कि जिनमें साक्षात हरित्व है, विषय भगवान अलग हैं, आश्रय भगवान में हरित्व है, भगवान के वो सारे गुण हैं, इसलिए वो भी भगवान हुए आश्रय भगवान हुए, उनके चरणों में आप इन भक्ति के नव लक्षणों को, कौन से भक्ति के नव लक्षण, श्रवण करोगे तो किसके लिए करोगे, ज्ञान पाने के लिए नहीं करोगे, गुरु के चरणों में भक्ति मिल बढ़े इसके लिए श्रवण करोगे, कीर्तन करोगे तो किसके लिए, अच्छा टोन में गाने के लिए गान, जो क्या बोलते हैं आजकल के जो संगीत हैं उन उन उसमें गाने के लिए हम कीर्तन नहीं कर रहे हैं, हम कीर्तन कर रहे हैं हमारी भक्ति साक्षात हरित्वेन, जो साक्षात हरि के गुण धारक हैं, हरि के तत्व धारक हैं, स्वयं हरि को उन्होंने जिन्होंने हृदय में कैद कर रखा है उनके चरणों में हमारी भक्ति बढ़े, स्मरण वंदन अर्चन पाद सेवनम दास्यम सख्यम सब किसके लिए है, उन गुरुपाद पद्म के लिए है, उन गुरुपाद पद्मों में हमारी भक्ति बढ़े, तब जाके वो जो द्वितीय आत्मनिवेदन है इसी में ही भक्ति के 9 अंगों में है ना, तब जाके हम उस स्तर पर आते हैं और वो आत्मनिवेदन जो है रुचिपूर्वक होगा, इसमें तो बाह्य बुद्धि लगानी पड़ेगी, सर्वधर्मान परित्यज क्यों क्यों छोड़ो सारे धर्मों को, क्योंकि इनमें पाप की संभावना है, संसार में रह करके अगर आप वर्णाश्रम धर्म का पालन नहीं करोगे तो कहां जाओगे, नरक में जाओगे, इसलिए भय पूर्वक आप शरणागति कर रहे हो भगवान के चरणों में, किंतु भगवान को ये प्रिय नहीं है, भगवान को क्या प्रिय है, भगवान को तो वो स्पष्ट कह रहे हैं चैतन्य चरितार्थ में ऐश्वर्य शिथिल प्रेम ना ही मोर प्रीत है, है? और तुम्ही कौनो बड़ो लोग तुम्ही आमी सम है, जब सखा भगवान से कह रहे हैं कि तुम कौन बड़े हो, तुम्हारे में कोई क्या विशेष बात है, आप और हम तो समान है, ये भगवान को चाहिए, ये धारा गुरु वैष्णव ने अपनी मधुर हरि कथा के माध्यम से हम लोगों के कान में भेजी तो सही, लेकिन मेरे तो एक कान में घुस के और दूसरे कान से बाहर निकल गई और हृदय में गई नहीं, मैं आज तक ही सूखे वो चावल ही बीन रहा हूं, थोती भूसी ही बीन रहा हूं और साधन भजन सब मेरा चौपट हुआ पड़ा है, आप लोग
गुरु वैष्णव लोग सब कृपा करेंगे जो मैं इस मर्म को पा सकूं। गौर प्रेमानंदे हरि हरि। Thank you.